अलहमदल्ह रब्बिल आलमीन वसलात वस्सलाम अला रसूल करीम हक़ और सच का रास्ता दीन की खिदमत कर करने का रास्ता और वो भी जाबिर और जालिम और जाबिर और जालिम भी कोई गैर मुसलमान नान मुस्लिम नहीं मुसलमान हुक्मरानों के सामने इस रास्ते की दावत देना कभी भी फूलों की सेज नहीं रहा ये कांटों से भरे हुआ रास्ता है इस पर हज़ारों नेक और सईद रूहें आई दीन की खिदमत करके और ज़ालमों के हाथों इस दुनिया में जुल्म और तशद्द बर्दाश्त करके गुज़र गई मगर ऐसे सुनहरी नकुश तारीख़ के अंधेरे और आग पर छोड़ गईं जो न जाने जब तक ये दुनिया है उनकी ये बातें उनकी ये अदाएँ इन तारीख़ सफ़ात में रोशन सितारों की तरह चमकती रहेंगी आज ऐसी ही कुछ नेक और सही दुरूहों के बारे में बात करने लगा। उन्नीस का ज़माना है एक जेल है बहुत बड़ी जेल है उसमें मुकदमा चल रहा है और मुकदमा के लिए जितने मनसफ़ हैं जितने जद हैं वो जेल के अंदर ही आते हैं इतने सख्त मुजरिम हैं या मुलजिम हैं ये लोग ना बाहर भी इनका फैज इनकी अदालतें इतने ख़तरनाक लोग हैं ये कि की इनके केस बाहर भी नहीं चल सकता जेल के अंदर अदालत है वहाँ पर जज आ रहे हैं और आखिरकार इनका फ़ैसला हो गया ये राह पर चलने वाले मुसाफिर थे इन्होंने अपनी गर्दनें तो कटवा दी मगर वक्त के फिरौनों की अकड़ी हुई गर्दनों के सामने नीचे नहीं झुके क्योंकि ये किसी दुनियावी ताकत का काम नहीं कर रहे थे ये उस रब जुल जलाल बकराम के दिन की दावत दे रहे थे जो हर मुसलमान पर लाजिम है फैसला सुना दिया गया फैसले में हजारों लोग जेल में चले गए और इन छह आदमियों को कहा गया कि तुम्हारा जुर्म इतना सख्त है ये माफ नहीं हो सकता इन्हें फांसी की सजा दी जाएगी हुकूमत ने बताया कि इनका जुर्म क्या था इनका जुर्म वही है जो हर फिराउन को नज़र आता है हकूमत वक्त ने कहा कि ये मुलक की सलामती और मुल्क की सिक्योरिटी के लिए ख़तरा है ये इतने जालिम है कि इन्होंने हुक्मरानों को कत्ल करने का मनसूबा बनाया हुआ है इसलिए इनके साथ शूट नहीं की जाएगी पूरी दुनिया खूरब ममालिकर सदर वज़ी अजम ने रिक्वेस्ट की मगर मानी नहीं गई ये तो वो इल्ज़ाम था जो इन्होंने दिया उनसे भी पूछा गया कि आप बताएंगे कि आपका जुर्म क्या है उन्होंने हंसते हुए कहा जी हाँ बिल्कुल बताएंगे हमारा जुर्म ये। यह है कि हमने इन हुक्मरानों को जो ख़ुद मुसलमान हैं मुसलमान रियाया पर हाकिम हैं हमें हमने इन्हें कहा कि तुम्हारी अदालतें और तुम उस तरह फैसले करो उस तरह काम करो जिस तरह अल्लाह इज़्ज़त ने तुम्हें हुक्म दिया है हमें हुक्म दिया है हमारी ये बातें इन्हें नागवार गुदनी हमने इन्हें बताया कि अल्लाह ने अपनी क़ुरान अपनी किताब में फ़रमाया है वमलम यहाँ बेमाजल्ला फ़लॉक फ़रून कि जो मनसिफ जो हाकिम अपने इन कुर्सियों पर बैठ कर अदल ना कर सकें किताब अल्लाह के मुताबिक फ़ैसले ना कर सकें अल्लाह ने फरमाया है हम नहीं कह रहे कि उनका शुमार काफरों में होगा और हमारी यही बात इन्हें नागवार गुजरी है ये था इनका जुर्म इन लोगों में कितने पढ़े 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 लिखे लोग थे इन लोगों में कानून दान भी थे इन लोगों में कॉलेजों के प्रोफेसर भी थे इन लोगों में एडवोकेट भी थे मगर किसी के साथ बदबख्तों ने कोई रियायत नहीं की और इन सब ने हंसते हुए तख्ता पर अपनी जान दे दी अल्लाह अकबर खुदा रहमत ई आशीन पाक खुदा रहमत ई इशकी पाक तीन अल्लाह इन पाक और साफ नेक रूहों को अपने जवार रहमत में जगह दे ये सब पढ़े लिखे दीनदार लोग थे ये वो लोग थे जिनकी रातें तजुद में गुज़रती थी और दिन दिन की खिदमत के लिए गुज़रते थे जब इनको सजाएं दी जा रही थी तो एक इन्हीं की बहन उसने कहा कि मुझे जेल में ले जाया गया ताकि मैं इबरत हासिल करूं। मुझे भी कहा गया था कि तुम भी इन्हीं के साथी हो मैंने देखा कि अखवान ये उन्नीस की बात कर रहे हैं हम ना कि अखवान अखवान जवान जवानों को एक बहुत बड़ा कमरा है बहुत से लोग हैं उन्हें उल्टा लटकाया हुआ है हंटरों से मार मार कर हंटर कोड़ों से मार मार कर उनकी खाल उधेड़ दी गई है उनमें जवान लड़कियां भी हैं और औरतें भी हैं उनकी वो है जो खुदा के सामने सजदा रेज होती थी खून से भरी हुई है ये उस मुल्क में हुआ जो एक इस्लामी मुल्क था यहाँ की फ़ौज भी इस्लामी थी यहाँ की आवाम भी इस्लामी थी जहाँ की अदालतें भी इस्लामी थी, मगर वो कुरान और सुन्नत की इस पुकार को बर्दाश्त नहीं कर सकें क्योंकि उनके नाम मुसलमानों की तरह थे मगर उनके अफाल खुदा की किताब से दूर थे कितने बदब्त सियाकार हैं वो लोग उस स्याही को जो अपने नाम इलामाल में लिखवा कर ले गए एक नेक और सईद रूहों को अजाब देकर इस दुनिया में उन्होंने उन्होंने जो काला स्याह काला नाम आया माल लेकर जब अपने रब के हूदूर हाजिर होंगे तो वो छः इखबान के रहनुमा भी वहाँ खड़े हुए होंगे उस वक़्त क्या काम आएगा इनके ये अदालतों के चीफ जस्टिस ये सरबरा ये फौज के जनरल उनके काम नहीं आ सकेंगे इन छः नेक और सही रूहों में से एक नेक शख्स वो है जिसका नाम सैयद कुतब है ये माहिर तालीम है वक्त की हकूमत ने मिसर के तालीमी इदारे ने इन्हें ख़ुद अमरीका भेजा वहाँ से अली तालीम हासिल कर कर आए यहाँ पर प्रोफेसर रहे मगर इनका जुर्म भी ये था कि ये हक बात किया करते थे ये खाली दीन खाली दुनियावी तालीम ही के नहीं ये दीन की तालीम भी अली तालीम है इनके पास यही वो शख़्स हैं जिन्होंने तफसीर फ़ी जिला क्राम लिखी लाखों लोग अब भी उस उस तफसीर को पढ़कर दीन के रोशन रास्ते पर चलने के लिए अपनी शाहरा को रोशन करते हैं मुफसर कुरान मुसलमान मुल्क मुसलमान जज और पर चढ़ा दिया गया इससे बड़ी बदबख्ती उन लोगों की क्या हो सकती है यही वो, यही वो मुफसर है जिसने अपने तफसीर की पहली जिल्द के पहले सफ़े पर लिखा है कि मेरी ज़िंदगी के वो मुक़दस शब रोज़ जो मताल कुरान में गुजरे अल्लाह अपने उन दिनों को जो कुरान की तफसीर और मताल करते हुए उसने उसने खर्च किए जो सर्फ हुए इस दुनिया में उसके लिए उसने लिखा है कि मेरी ज़िंदगी के मुक़दस शब रोज़ थे अंदाज़ा लगाइए कि जब हम गिर जाते हैं मुसलमान गिर जाते हैं तब अल्लाह ने फरमाया खलक नल इंसाना फ़ी आसन तकवीम सुम्मा रदद ना हो असफला साफिलीन हमने तो तुम्हें बेहतरीन साख पर पैदा किया था मगर अपने आमाल के बदौलत तुम तो असफलसाफिलीन हो गए हो नीचों से भी नीच हो गए हो हकबात को सुनना तक बर्दाश्त नहीं किया तुमने ये नेक और शहीद हैं वो थी जिनके सर कट गए मगर बातिल के आगे झुक नहीं सके इन्हीं के लिए ऐसी ही नेक और शहीद रूहों के लिए अल्लाह ने फरमाया कि इन्हें मुर्दा मत कहो तुम्हें शूर नहीं है वो जिंदा है और दूसरी जगह फरमाया कि तुम्हें शूर नहीं है अल्लाह उन्हें रिजक भी देता है वला तक बोलू अल्लाह अकबर कि जो इस अल्लाह की राह में शहीद हो गए हैं उन्हें मुर्दा मत कहो वो जिंदा हैं मगर तुम्हें उनका शूर नहीं है दूसरी जगह फरमाया वो जिंदा हैं और अपने रब के यहाँ रिजक पा रहे हैं ये ये तो वो वो इनायात है मेरे रब की जो हमारी नजरों से उझलें मगर यहाँ इस दुनिया में किस तरह वो दस साल ये शख्स अंदाज़ा लगाइए फांसी की सज़ा पाने से पहले सैयद कुतुब और उसके साथी दस साल तक जेलों में बंद रहे क्या गुजरेगी इन मुसलमान हुक्मरानों पर क्या गुजरेगी इन मुसलमान जजों पर जब मेरा रब पूछेगा ये अपने उन्हीं कपड़ों में जिनमें इन्हें फांसी दी गई रोज़ाशर में खड़े में होंगे पूछेंगे ज़रूर इन हुक्मरानों से ये भी वहाँ मौजूद होंगे जब मेरा रब पूछेगा अब अब्दुल अहदा सैयद कुतब और चार और बड़े इनके शेर थे किस जुर्म में तुम्हें फांसी दी गई थी कहेंगे रब तेरा नाम बुलंद करना चाहते थे हम। हमारी यही खता थी और अगर जब अब्दुल नासिर और उसके फौजी हुक्मरान और उसके जज जब अल्लाह रबुलर रस्सत उनसे सवाल करेगा तो क्या जवाब होगा उनके पास आज भी यही तारीख मुसलमानों की तारीख इन्हीं वाक़ से सिया है तारीख का दौर तारीख के औरक मगर ये हक परस्त हर दौर में पैदा होते हैं इन मेरे रब ने कहा फरमाया कि क्यामत तक मेरा दीन जिंदा रहेगा ऐसे ही नेक साले और मेरा खौफ रखने वाले मेरे नाम को बुलंद करने वाले इसी तरह के अमद तक आते रहेंगे आज देखिए आज फिर इसी तरह हो रहा है एक जगह आज फिर किसी को उसने भी यही कहा है कि अल्लाह की गुलामी के सिवा ला ला वो कलमा है जो हमें ग़ुलामी से आज़ाद कर देता है हमें किसी की ग़ुलामी पसंद नहीं है ना हम दुनिया में किसी मुल्क की ग़ुलामी पसंद करेंगे ना मुल्क में रहते हुए इंसानों की ग़ुलामी पसंद करेंगे न किसी इदारे की ग़ुलामी पसंद करेंगे खुदा ने मुझे और मेरी कौम को आज़ाद पैदा किया हुआ है हम सिर्फ़ अल्लाह के ग़ुलाम हैं आज भी केस कोर्ट कचहरी जेलों में लग रही है आज भी जज अकबर, वही जज खुदा जाने अपने लिए क्या लिखवाना चाह रहे हैं हाँ जो लिखवाना चाह रहे हैं वो अपने हाथों से लिख रहे हैं और वही उनका नाम आया माल है जो रोज़ अशर में उनके सामने होगा आग है औलाद इब्राहिम है नमरूद है फिर किसी को फिर किसी का इम्तहान मकसूद है बलाग व आखिर दावाना आलमीन